هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تمام تعریف اللہ کے لیے ہے ہم اس کی تعریف کرتے ہیں اور اس سے مدد اور معافی طلب کرتے ہیں ہم پناہ مانگتے ہیں اللہ عزوجل کی خود کی برائیوں سے اور تمام برے کاموں سے جسے بھی اللہ کی ہدایت ملے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا اور جسے اللہ نے گمراہ کیا اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا ہم گواہی دیتے ہیں کہ عبادت کا حقدار صرف اللہ ہے اور کوئی اس کا شریک نہیں اور گواہی دیتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندے اور رسول ہیں اور اللہ اپنی سلامتی بھیجے اپنے آخری نبی پر ان کے اہل و عیال پر اور ان کے صحابہ پر جو بھی حق میں آپ لوگوں کے سامنے بیان کروں اللہ تعالیٰ کی طرف سے اور اگر مجھ سے کوئی غلطی یا کوتاہی ہو جائے تو میری طرف سے اور شیطان کی طرف سے آپ لوگوں کو اس کورس کے بارے میں تھوڑا سا بتاؤں کیونکہ کافی لوگ جو ہے اس کے بارے میں کنفیوزڈ ہے کہ یہ کورس ہے کیا اور اس میں کیا سکھایا جائے گا کیا اس میں تفسیر ہے یا پھر کیا چیز ہے تو جیسے بہت سارے لوگ سمجھ بھی گئے اور اٹ از انٹروڈکشن ٹو قرآن یعنی ایکچولی اٹ شوڈ بی انٹروڈکشن ٹو دی انڈرسٹینڈنگ آف قرآن شوڈ بی انڈرسٹینڈنگ انٹروڈکشن ٹو دی انڈرسٹینڈنگ آف قرآن ٹھیک ہے تو اس میں ہم تفسیر نہیں لیں گے بٹ the topic that will be covered in the course will be قرآن کے معنی کیا ہے اور قرآن آپ نے وحی بہت دفعہ سنا ہوگا کہ وحی نازل ہوئی تو وحی ایکچولی ہے کیا اس کے معنی کیا ہے وحی کس کس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر آتی تھی اس کا کیا طریقہ تھا اس کے کیا اثرات تھے پھر اسباب النزول یہ اسباب سبب جس وجہ سے وحی ہوتی تھی اور اللہ تعالیٰ کا پیغام آتا تھا اس کو ہم کافی ڈیٹیل میں لیں گے پھر قرآن کا جمع ہونا یعنی جس طرح آپ لوگوں کو تھوڑا بہت تو پتہ ہوگا کہ قرآن جو نازل ہوئی وہ لکھی ہوئی شکل میں نہیں لیکن وحی کے تھرو نازل ہوئی تو پھر اس کو ایک کتاب کی شکل کیسے ملی پھر احروف اور قرآت جیسے آپ نے سنا ہوگا کہ قرآن کی الگ الگ قرآت ہوتی ہے تو وہ کس طرح ہے کیسے ہے کیوں ہے پھر محکمات اور متشابہات آیتیں ان کے بارے میں ہم ڈیٹیل میں لیں گے ناسخ اور منسوخ ان کے بارے میں ہم ڈیٹیل میں لیں گے اور قرآن کیسے ایک معجزہ ہے اس کو ہم کافی ڈیٹیل میں لیں گے اور تفاسیر یعنی تفسیر اور ترجمے جو ہے وہ کس طرح کیے جاتے ہیں کس طرح کیے جانے چاہیے اور تفسیر کو پڑھانے والا اس کو کس طرح پڑھانا چاہیے اور سیکھنے والا کس طرح سیکھنا چاہیے یہ ہم اس کو ڈیٹیل میں انشاءاللہ تعالی لینے کی کوشش کریں گے اللہ تعالی آپ کی میری ہم سب کی مدد فرمائے دین آبجیکٹیوز آف دا کورس یہ کورس کی کیا آبجیکٹیوز ہے اور اس جو چیزیں ہم جو علم اس کورس سے ہم حاصل کریں گے اس کی کیا مقاصد ہے ایک تو یہ ہے کہ قرآن اور اس کی اہمیت کو سمجھیں لیکن قرآن کوئی عام کتاب نہیں ہے قرآن جیسے کہ سب کو پتا ہے اینڈ آئی تھنک موسٹ آف یو آر تفسیر اسٹوڈنٹس میرے خیال سے 80% اسٹوڈنٹس آپ میں سے وہ ہوں گے جو تفسیر کی کلاسز لے رہے ہیں ہمارے پاس تو آپ سب کو قرآن کی کیا اہمیت ہے اس کی کیا جو ہے وہ عام کتابوں سے اور معمولی کتاب نہیں ہے یہ تو یہ سب ہم کو پتا ہے تو اس کورس کے ذریعے ہم اور یہ زیادہ سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ قرآن کیسی کتاب ہے کیا ہے کیوں اس کی اہمیت ہے پھر اس کے بعد بہت سارے جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ تفسیر کے اسٹوڈنٹس ہیں
और नहीं भी कोर्स कर रहे हैं तो हर कोई ऐसा है कि अपनी जिंदगी में कुरान को खोलता है, देखते हैं हम में से बहुत सारे लोग उसको पढ़ने की और समझने की अलग अलग किताबों में से कोशिश करते हैं, या फिर बहुत सारे अलग अलग स्कॉलर्स एंड स्पीकर्स की तफासीर सुनते हैं, तो तफसीर में बहुत सारे ऐसे मुश्किल टर्म्स होंगे जो आपको समझ नहीं आते होंगे, तो उन टर्म्स को हम डिटेल में यहाँ पढ़ लेंगे कि उनके मायने क्या होते हैं, उसका मतलब क्या होता है, क्योंकि हर तफसीर की किताब में या लेक्चर में छोटे छोटे टर्म्स को इलाबरेट कर कर या एक्सप्लेन कर कर जो है उसको आप तक बताने और पहुंचाने का टाइम या फिर उस चीज को वहां पर पॉसिबल नहीं होता है। तो यहाँ पर हम वो तमाम मुश्किल टर्म्स और वर्ड्स जैसे नासिक है, मनसूख है, मुहकम है, मुतशाबे है, ये तमाम टर्म्स को हम बहुत डिटेल में लेंगे, इंशाल्लाह ताला लेने की कोशिश करेंगे, जिस के बाद आप लोगों को यानी जब आप तफसीर की दूसरी किताबें पढ़ेंगे या दूसरे स्कॉलर्स की तफसीर सुनेंगे तो आप के लिए समझने में और भी ज्यादा आसानी हो और आपको ये समझ आए कि आप जो पढ़ रहे हैं सही पढ़ रहे हैं या गलत पढ़ रहे हैं या क्या पढ़ रहे हैं, क्यों पढ़ रहे हैं, ये सब आपको इंशाल्लाह ताला क्लियर होगा। ठीक है, देन ईमान में इजाफा, क्योंकि कुरान की जब हम अजमत को की अजमत यानी उसकी बढ़ाई, उसकी खूबसूरती, उसके बरकतों के बारे में हमको पता चलेगा तो इससे ऑटोमेटिकली जो है ईमान में हमारे इजाफा होगा कि ये किताब किसी और की तरफ से नहीं बल्कि सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की तरफ से है। फिर नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव, गलत अकायद से मुहतात, यानी बहुत सारे आप देखिए मिस इस्लामिक सेक्ट्स हैं दुनिया में, उसके अलावा पर जो दीन इस्लाम के दुश्मन हैं वो बहुत सारी उन लोगों ने कोशिश ये की कि मुसलमानों को कुरान से दूर कर दे या फिर मुसलमानों को कुरान के बारे में ऐसे कंफ्यूज कर दे कि उनको खुद समझ में नहीं आए कि कुरान में दरअसल मैसेज क्या है। तो गलत अकायद वाले और इस्लाम के दुश्मनों की जो कोशिशें हैं, जो मनगढ़ंत बातें दीन के दुश्मन कुरान के बारे में फैलाते हैं, बताते हैं और मुसलमानों को कंफ्यूज करने की कोशिश करते हैं, तो अगर हमको इन चीजों का इल्म होगा तो हम कंफ्यूज नहीं होंगे इंशाअल्लाह ताला। अगर हमको इन चीजों का इल्म होगा तो हम इनफैक्ट उनको जवाब दे सकते हैं कि कुरान ऐसा नहीं ऐसा है, तुम जो बता रहे हो उसका मकसद ऐसा है, तुम जो बता रहे हो उसके पीछे ये रीजन है। ठीक है, तो इस कोर्स का एक मकसद ये भी है कि गलत अकायद वाले जो लोग हैं उनसे हम ना के सिर्फ मोहतात रहे बल्कि उनके सवालों का के तमाम जवाब भी हम दें। तो नेक्स्ट, कुरान के बारे में अगर सही इल्म होगा तो इसकी जो है हम हिफाजत दुश्मनों से भी कर सकते हैं ताकि इसमें कोई गलत इंफॉर्मेशन आकर मिल ना जाए, लोग जो है कुरान के बारे में गलत बातें ना बताएं, क्योंकि कुरान की हिफाजत सिर्फ ना के उनसे बचना है लेकिन क्योंकि हम उम्मत वसत में से है, अल्लाह ताला ने हमें बहुत बड़ी जिम्मेदारी दी है कि कुरान को आगे पहुंचाना है, वो कैसे पहुंचाना है सही तरीके से, तो फिर ये गलत इसके अंदर कोई इंफॉर्मेशन मिलाए या इसके बारे में बातें बताए उससे अगर हमको सही इंफॉर्मेशन होगी तो हम क्या कर सकते हैं, इसको बचा सकते हैं। ठीक है, तो इस कोर्स के मकासद क्या है, एक तो कुरान और उसकी अहमियत को हम समझें, फिर दूसरी की तफसीर की किताबें या फिर दूसरे स्कॉलर्स की तफसीर जब हम सुनते हैं तो समझने में हमारे लिए आसानी हो और कुरान की अजमत और अहमियत तमाम चीजें जब हमको पता चलती है तो हमारे ईमान में और ज्यादा इजाफा होगा इंशाल्लाह। फिर गलत अकायद और दुश्मन इस्लाम और कुरान के दुश्मन जो है उनसे ना के हम खुद बचे बल्कि कुरान को और अपने दीन को भी बचाए इंशाल्लाह ताला।
सबसे पहले तो माशाल्लाह ये जो हमारी क्लासेस होती है स्पेशली औरतों के लिए होती है और औरतें बढ़ चढ़ के इसमें पार्टिसिपेट भी करती हैं, सीखती भी हैं, आती भी हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह सबसे पहले कुरान का इल्म सीखने सिखाने वालों के लिए अल्लाह ताला ने बताया है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहू, तो तुम में से बेहतरीन लोग वो है जो कुरान को सीखते और सिखाते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह You people are the best people because यहाँ पर मेरे ख्याल से जैसे मैं तफसीर की बात ली हूँ कि बहुत सारे आप लोगों में से वो लोग हैं जो तफसीर सीख रहे हैं, लेकिन कुछ हिफ्ज़ के स्टूडेंट्स भी है, तो कहीं ना कहीं कुरान को सीखने और सिखाने में लगे हुए हैं। तो अल्लाह ताला आपको और मुझे उन बेहतरीन लोगों में चुन लिया है एक्चुअली, तो अल्लाह ताला बस हमारी कोशिशों को कबूल करें। एक और मैं बात बताऊं कि क्योंकि हम में से सब औरतें हैं तो औरतों का हमेशा जो है एक स्पेशल रोल रहा है, बिल्कुल जो है मर्दों के बराबर बराबर दीन को फैलाने में और इस्लाम को जो है कायम करने में। क्योंकि इस बहुत सारे ऐसे वाकयात है, अगर आप देखें उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु जो उमर बिन खत्ताब से उमर फारूक बने, उनके सामने यानी वो कैसे इस्लाम लेकर आए, उनका वाकया जो है आप सबको पता होगा, बाद में हम दोबारा उसको इंशाल्लाह डिटेल में लेंगे, लेकिन यहाँ पर सिर्फ इतना बता दूं कि उनकी बहन की वजह से वो ईमान लेकर आए, फातिमा बिनते खत्ताब। तो अगर आप देखेंगे तो उसी तरह खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा का सपोर्ट, आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा से बहुत सारी अहादीस और कुरान जो है आगे पहुंचना, तो औरतों का इक्वली मर्दों के बराबर जो है दीन को आगे पहुंचाने में और कुरान के इल्म को आगे बढ़ाने में बहुत ज्यादा कॉन्ट्रीब्यूशन रहा। और अगर हम ये उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु की बहन और उम्मेहातुल मोमिनीन की सुन्नत पर चलेंगे तो इंशाल्लाह ताला हमसे भी बड़े बड़े लोग इंस्पायर हो सकते हैं, जैसे हमारे शोहर है, हमारे बच्चे हैं, हमारी फैमिली के मर्द है। क्योंकि अगर हमारे पास सही नॉलेज होगी तो हम अपने घर वालों को भी सही इल्म दे सकते हैं और उन पर भी जो है हम क्या कर सकते हैं, ये इल्म उन तक भी पहुंचा सकते हैं। जिहाद भी जो है इस्लाम का एक इम्पॉर्टेंट पिलर रहा है हमेशा हमेशा, और जिहाद सिर्फ तलवार से नहीं होता है बट जिहाद इल्म से भी होता है, जैसे अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया वो जाहिदुम बिही जिहादन कबीरा, कि कुफार के खिलाफ कुरान के साथ जिहाद करो और इसको अल्लाह ताला ने जिहादन कबीरा कहा है, यानी बड़ा जिहाद कहा है, यानी तलवार से लड़ना। उससे जिहाद का मतलब क्या है, जो नए लोग हैं उनके लिए मैं बता दूं कि जिहाद मींस अटमोस्ट स्ट्रगल। तो ये अटमोस्ट स्ट्रगल सिर्फ तलवार से नहीं होता है बल्कि ये इल्मी सतह पर भी, इल्मी अंदाज से भी होता है कि आप ये इल्म एग्जैक्टली इंतहाई कोशिश, तो आप ये इल्म क्या करें लोगों तक पहुंचाए इसके, क्योंकि ये जो ऑलरेडी स्टूडेंट्स है उनको पता होगा कि, या फिर जो टीचर्स बन चुके हैं अभी आप में से बहुत सारे टीचर्स भी हैं तो पता होगा कि इट्स नॉट दैट इजी कि लोगों तक ये इल्म पहुंचाए, फिर उन तक सही नॉलेज पहुंचाए, फिर उसके बाद सही नॉलेज सही अकीदे पर लोगों को कन्विंस करें, फिर लोग जो गलत अकीदे वाले सवाल करते हैं फिर उनके जवाब को सही तरीके से दे, तो ये भी बहुत जो है बड़ी जिहाद है। और उसके अलावा पे स्टूडेंट्स भी अगर आप लोग होंगे तो ये भी आप लोग को पता होगा कि जब आप सीखने जाते हैं तो कितनी मुश्किलें आती हैं, फैमिली प्रॉब्लम्स, पर्सनल प्रॉब्लम्स, हेल्थ प्रॉब्लम्स, बच्चों की प्रॉब्लम, कितने प्रॉब्लम्स, ये सब के साथ कोशिशें करते हुए फिर इस कुरान को सीखना और सिखाना ये कोई जो है आसान बात नहीं है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह फिर भी अल्लाह ताला ने इसके लिए हमें चुन लिया है तो अल्लाह ताला इसके ये चीज हमारे लिए आसान करे। तो अब जब हम कुरान पढ़ते हैं पढ़ाते हैं, जैसे हम में से बहुत सारे टीचर्स एंड स्टूडेंट्स हैं, तो हमें ये जानना बहुत जरूरी है कि कुरान को पढ़ने और पढ़ाने का सही तरीका क्या है, कुरान को पढ़ने और पढ़ाने का कौन सा तरीका हमारे माशरे में और स्पेशली हमारे आसपास के एरिया में प्रिवेलेंट है या कॉमन है, और फिर उसको हम बेस्ट तरीके से कैसे लोगों तक पहुंचा सकते हैं, ये हम जो है इंशाल्लाह ताला इसको सीखने की कोशिश करेंगे। अब सबसे पहले कुरान पढ़ने क्यों चाहिए,
ठीक है, बहुत सारे लोग आपसे ये सवाल कर सकते हैं कुरान पढ़ के क्या फायदा है। खास तौर से अगर गैर मुसलमान आपसे पूछे तो कुरान पढ़ने का क्या फायदा है, आप गैर मुसलमान को ले जाकर कुरान दे, जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया कि हम उम्मत वसत में से है, हमारी जिम्मेदारी ये है कि हम तक जो आप अल्लाह ताला का और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम पहुंचाए वो हम आगे लोगों तक पहुंचाए, ना कि सिर्फ मुसलमानों तक बल्कि गैर मुसलमानों तक भी पहुंचाना हमारा काम है। तो अब हमारे जितने नॉन मुस्लिम फ्रेंड्स हैं या जान पहचान में अपने सर्कल में, तो हमारा फर्ज है कि हम उनको अगर पूरा बैठ के कुरान ना भी समझाए तो एक कॉपी कुरान की उन तक पहुंचाए इस उस जबान में या उस ट्रांसलेशन में जो वो समझ सकते हैं। ठीक है, ये हमारा फर्ज है, ये हमारी मिनिमम ड्यूटी है। अब जब आप अपनी ये ड्यूटी पूरी करेंगे इंशाल्लाह ताला कुरान की कोई कॉपी ले जाएंगे और इंग्लिश में या फिर जो भी लैंग्वेज वो समझ सकते हैं, तमिल हो, तेलुगु हो, उर्दू हो, जो भी, उसमें हम उनको दें, तो सबसे पहले सवाल वो ये करेंगे कि मैं कुरान क्यों पढ़ूं। क्या आप उसका जवाब क्या देंगे कि मैं कुरान क्यों पढ़ूं, तो आप उसका जवाब क्या देंगे? आप उसका जवाब देंगे अपनी आखिरत के लिए, लेकिन उसको तो आखिरत पर यकीन ही नहीं होगा। आप उसे पूछेंगे जिंदगी को जीने का तरीका, तो वो कहेगा कि जिंदगी को जीने का तरीका जो है मेरा जो तरीका है वो बेस्ट तरीका है। इससे आप सही गलत का फर्क जानेंगे, इट इज फॉर द होल मैनकाइंड। ये सारे सवाल जो है ये उसके सवाल का ये सब हम जवाब दे सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा उसको कन्विंस करने के लिए सबसे बेस्ट आंसर ये होगा कि अगर आप देखें कि सबसे पहले तो द इम्पैक्ट ऑफ कुरान ऑन ह्यूमन हिस्ट्री अगर हम देखेंगे तो बहुत सारे नॉन मुस्लिम्स ने खुद ने ये चीज एक्सेप्ट की है, और ना कि एक्सेप्ट की है लेकिन इन्यूमरेबल बुक्स हमको मिल सकते हैं मुसलमानों के लिखे हुए भी और गैर मुसलमानों के लिखे हुए भी कि व्हाट इज द इम्पैक्ट ऑफ कुरान ऑन ह्यूमन हिस्ट्री, यानी कुरान के असरात एक इंसान की पूरी तारीख के ऊपर क्या थे। ये हम ना के सिर्फ 1400 ईयर्स की हिस्ट्री में देख सकते हैं, उसको हम समझ सकते हैं उसको आसपास के लोगों के ऊपर, क्योंकि हम तो अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन हम में से जो बॉर्न मुस्लिम्स है तो हम लेकिन जो मुसलमान घर में पैदा नहीं हुआ था वो खुद देख उनके ऊपर हम देख सकते हैं जो पूरे 1400 साल में कि इसका एक इंसान जब बिल्कुल इससे एक्सपोजर नहीं था उसका कुरान पर, उसके पढ़ने के बाद उसके ऊपर क्या चेंज हुआ, क्या असर हुआ। उसके अलावा पर अगर आप देखें कि इस्लाम के आने से पहले इंसान को गलत फहमी यह थी कि हर चीज, यानी आप देखिए इस्लाम के आने से पहले गलत फहमी ये थी कि हर चीज जो इंसान को फायदा दे सकती है नुकसान पहुंचा सकती है, तो वो उसको सुपर नेचुरल एक चीज समझकर उसको क्या करने लगता था इंसान, उसका एहतराम, उसकी क्या कहते हैं, इतना ज्यादा अपने दिल में एहतराम और इज्जत, और उसके बाद वो धीरे धीरे एहतराम इज्जत बढ़ते बढ़ते पूजा और इबादत में जो है वो चीज तब्दील हो चुकी थी। जैसे अगर आप देखें कि दरख्त, झाड़, दरिया, जानवर, सूरज, चांद, उन तमाम चीजों की जो है इंसान क्या करने लगा, इबादत करने लगा, पूजा करने लगा, क्योंकि उसको वो समझता था इस्लाम के आने से पहले जनरली इंसान का जो है समझना ये था कि ये तमाम चीजें क्या है, इंसान के एक फितरत के बाहर है, तो ये एक सुपर नेचुरल चीजें हैं, तो फिर इनकी हमें इबादत करनी चाहिए। अगर आज भी हम देखें कि लोग आग की पूजा करते हैं, लोग जो है पानी की पूजा करते हैं, लोग सूरज की पूजा करते हैं, तो ये तमाम चीजों की पूजा और इबादत जो है इंसान करता था, लेकिन कुरान के आने के बाद और इस्लाम के कायम होने के बाद कुरान दुनिया की एक पहली किताब है जिसने तारीख इंसान यानी ह्यूमन हिस्ट्री में यह बताया है कि जितनी चीजें दुनिया में है उनकी तुम इबादत मत करो, लेकिन उन तमाम चीजों को इंसान की खिदमत के लिए बनाया गया है, यानी बादल है, सूरज है, सितारे है, समंदर है, जानवर है, सबको अल्लाह ताला ने अलग अलग जगह अलग अलग आयतों में यह बताया है
कि वो इबादत के और क्या कहते हैं एहतराम के का मुकाम नहीं रखते हैं ये चीजें, बल्कि ये तमाम चीजों को, चाहे वो झाड़ हो, पहाड़ हो, हवा हो या कोई भी चीज हो, वो तमाम चीजों को इंसान की खिदमत के लिए अल्लाह ताला ने बनाया है और इंसान को अल्लाह ताला की इबादत के लिए अल्लाह ताला ने बनाया है। तो इंसान की ये सबसे बड़ी गलत फहमी, अगर आप देखें कोई भी रिलीजन में, आप अगर देखें कि झाड़ की पूजा करो, इसकी पूजा करो, इसकी पूजा करो, जिन जिन की अल्लाह के सिवाय इबादत होती है, उन तमाम को अल्लाह ताला ने इंसान के लिए भेजा है। और इंसान की, जैसे हमने पहले एंथ्रोपिक प्रिंसिपल पढ़ा था जो तफसीर के स्टूडेंट्स है, कि एवरीथिंग इन दिस यूनिवर्स हैज बीन created to suit human life on earth. This has also been scientifically proved कि दुनिया में जितनी चीजें, जैसे सूरज की इबादत की जाती है, लेकिन सूरज को अल्लाह ताला ने इंसान की खिदमत के लिए बनाया है। अगर सूरज नहीं होता तो हमें लाइट कहां से मिलती, हमें रोशनी कहां से मिलती, हमें गर्मी कहां से मिलती, इवेपोरेशन नहीं होता, बादल नहीं बनते, बारिश नहीं होती, बारिश नहीं होती तो झाड़ पौधे कहां से उगते। तो ये तमाम चीजें, ये तो मैं आपको सूरज का एग्जाम्पल दी हूं, लेकिन ये तमाम चीजें जो है इंसान की खिदमत के लिए बनाए हैं। तो बेवकूफ इंसान, उससे निकलो और अपनी अहमियत समझो, यानी इससे इंसान की अपनी अहमियत इंसान को जो है अल्लाह ताला ने कुरान के जरिए बताई है। और अगर किसी चीज का हम एहतराम करते हैं, इनफैक्ट कुरान में बार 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 ये चीज बताई गई है कि तुम जितनी चीजें जो है क्या करते हो, इबादत करते हो, उनके ऊपर गौर और फिक्र करो। अल्लाह ताला ने बार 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 कुरान में ये बताया है कि तुम क्या करो, गौर और फिक्र करो, सूरज पर गौर और फिक्र करो, बादल पर, सब चीज पर गौर और फिक्र करो। तो ये सब चीजों को अल्लाह ताला ने क्या कहा है कि ये तुम्हारा, तुम इस पर गौर और फिक्र करो, ये इनके ऊपर तहकीक करो। अगर कोई चीज से इंसान डरता हो, किसी चीज का एहतमाम करता हो, तो उसको जो है अपने स्टडी का सब्जेक्ट या फिर रिसर्च का सब्जेक्ट नहीं बनाएगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर जो है एक फ्लॉक को डिसेक्ट करना है, तो अगर आप फ्लॉक की पूजा करते हैं तो क्या उसको डिसेक्ट करेंगे? नहीं करेंगे। जिस तरह गाय का एहतराम इतना होता था, इतना जो है किया भी जाता है बाज लोगों ने, तो आप उसको कभी भी जो है अपनी तहकीक का टॉपिक नहीं बनाएंगे। तो अल्लाह ताला ने ये बताया, सबसे पहले अगर हम गैर मुसलमानों को ये बताएंगे कि क्यों जो है इस्लाम कुरान पढ़ना चाहिए, तो कुरान दुनिया की सबसे पहले ये किताब है जिसने इंसान की क्या अहमियत है ये बताई है, और इंसान को ये बताया है कि दुनिया की जितनी तमाम चीजें हैं वो उसकी खिदमत के लिए बनाए गए हैं, ना कि इंसान जो है बेवकूफी करके इन चीजों की इबादत करे। उसके बाद इस्लाम ये पहला मजहब है, क्योंकि इस्लाम के आने से पहले हमेशा जो है ये मजहबी जो चीजें या रिलीजियस जो चीजें होती थी, कुछ लोग कंट्रोल करते थे, जैसे पंडित है, पुरोहित है, रब्बी है या मॉन्क्स है, तो इनके हाथ में जो है रिलीजियस तमाम बातें होती थी, यानी कंट्रोल तमाम ये चीजों का रिलीजन से रिलेटेड ये लोग करते थे। लेकिन इस्लाम एक ऐसा दीन है जिसमें अल्लाह ताला का डायरेक्ट जो है कनेक्शन इंसान से है बताया, और ये तमाम रुकावटों को खत्म करके डायरेक्टली अल्लाह ताला से जुड़ा। अब रही बात, ये तो गैर मुसलमानों को क्यों कुरान पढ़ना चाहिए, लेकिन फिर मुसलमानों को कुरान क्यों पढ़ना चाहिए, क्योंकि ये एक बेसिक फाउंडेशन ऑफ मुस्लिम लाइफ है। कुरान के अलावा पर कोई और किताब, कोई और कानून, कोई और शरीयत हमारा जो है फाउंडेशन नहीं हो सकती है। तो ना कि हम जो है कुरान पढ़ के अमल करें, जिसके जरिए हम क्या करें अल्लाह ताला के से कनेक्शन जोड़े, फिर अल्लाह ताला की बताई हुई तरीके से अपनी जिंदगी गुजार कर अपनी दुनिया और आखिरत दोनों को दुरुस्त करें। लेकिन अफसोस ये है कि जिस तरह अभी बताया गया कि
अल्लाह ताला का खुर्ब भी हासिल करे। लेकिन जिस तरह ये बताया गया कि कुरान एक ऐसी किताब है, यानी कुरान जो ह्यूमन हिस्ट्री में जो रेवोल्यूशन लेकर आई है, जो एकदम से इंसान के सोच को उसने बदल दी है कि इंसान के लिए सब कुछ बनाया गया है। लेकिन अफसोस की बात है, अगर हम ह्यूमन हिस्ट्री में फिर पलट कर देखें तो कुरान से ज्यादा, यानी कोई कुरान से मुंह मोड़कर, यानी कुरान से जिस तरह कनेक्शन इंसान का जुड़ना चाहिए था उतना ही इंसान ने क्या किया, कुरान को छोड़ दिया। और इसकी बात कुरान में खुद अल्लाह ताला ने बताई है, हाज़ल कुरान महजूरा, ये वो किताब है जिसको छोड़ दिया इंसान ने, जबकि अगर उसको अपनी दुनिया और आखिरत को दुरुस्त करना है तो उसको पकड़ लेना चाहिए। कैसे छोड़ दिया है कुरान को, ना कुरान के अल्फाज से ताल्लुक रखा। कुरान का रेसिटेशन आप देखें कि कितना कम होता है। अगर हम अपनी दिन भर में हम कितनी किताबें पढ़ते हैं, अगर आप देखें या अपनी जिंदगी में हम देखें कि हमने कितनी किताबें पढ़ी है, तो सबसे कम अगर किसी किताब को पढ़ा होगा तो फिर क्या है, कुरान है। सेकंड, कुरान को समझना छोड़ा। अगर हम अपनी जिंदगी को देखें तो सबसे कम अगर समझ कर हमने किसी किताब को पढ़ी है तो फिर वो क्या है, सिर्फ कुरान है। फिर कुरान को अमल करना छोड़ा। कि अगर हम देखें अपने आप को तो कुरान अगर हम चलो पढ़ भी लिए हैं किसी तरह की, रमजान में एक दफा बैठकर पूरी कुरान खत्म कर ली, जिंदगी में बैठकर पढ़ ली, बचपन में पढ़ ली, लेकिन अगर अमल नहीं किया होगा तो सिर्फ ये एक किताब होगी। आप देखिए मॉरल साइंस की किताब पढ़ते हैं, इसमें ऐसे करना ऐसे करना ऐसे करना, कितनी किताबें हम पढ़ते हैं और उसको जो है उसके ऊपर अमल करते हैं। अच्छा फुला राइटर ने बताया ये फायदेमंद है, फुला इसके टिप्स है, फुला उसके टिप्स है, फुला हेल्थ टिप्स है, फुला डाइट के टिप्स है, सब हम फॉलो करते हैं। लेकिन अगर कोई सबसे कम अमल की जाने वाली किताब होती है तो अल्लाह महफूज रखे कि ये कुरान है। फिर कुरान को अपनी जिंदगी के जो निजाम है, जिस तरह हमारी जिंदगी गुजारना है, हम उस पे नहीं गुजार, अगर पढ़ भी लिए तो फिर उसको ऐसे करते हैं हम कि हम कुरान को अलग सेपरेट कर देते हैं कि हाँ ये दीन है, और दुनिया को अलग कर देते हैं कि ये अलग चीज है। तो दीन और दुनिया को अलग करके कुरान के ऊपर प्रैक्टिस नहीं करते, या फिर ये समझते हैं कि ये 1400 साल पुरानी किताब है, ये उस जमाने के लोगों के लिए है, हमारे लिए नए रूल्स है, हमारे लिए नया तरीका है। इस तरह भी जो है इंसानों ने कुरान को, खास तौर से मुसलमानों ने जानते हुए समझते हुए कुरान को अल्लाह ताला महफूज रखे छोड़ दिया है। तो कुरान अगर हम देखें तो जिसको सबसे ज्यादा पकड़ कर रखना चाहिए था, जिस के ऊपर सबसे ज्यादा अमल करना चाहिए था, उस किताब को ही हमने छोड़ दिया है। अल्लाह ताला महफूज रखे। आज का एक जमाना और सहाबा किराम का एक जमाना था जब कुरान को दुनिया के कोने कोने में फैलाने के लिए, आज हम तक कुरान पहुंची है, कैसे पहुंची है, सहाबा अकराम के मेहनत से पहुंची है। हम लोग देखेंगे इंशाल्लाह ताला आगे कि किस तरह उन लोगों ने मेहनत की है इसके ऊपर, उसको याद करने, उसको जो है प्रिजर्व करने, उसको महफूज करने, फिर आगे तक पहुंचाने, कितना उन लोगों ने काम किया है। तो उन तमाम चीजों का हमें लिहाज करना चाहिए और इस कुरान को जो है आगे बढ़ाने में अपनी जिम्मेदारी इंशाअल्लाह ताला पूरा करना चाहिए। अल्लाह ताला इसमें आपकी और मेरी मदद फरमाए कि इसको हम खुद भी पढ़े, सीखे और आगे लोगों तक भी पहुंचाए। आमीन। هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا يدعو للعلم وللعمل لا شيء سواه يهذبنا هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا يدعو للعلم وللعمل لا شيء سواه يهذبنا
كتاب الله شيئا سوى يهذبنا العمل به كتاب الله شيئا سوى يهذبنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا رسول الله معلمنا هو معجزة الله الكبرى عن سر الكون يحدثنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا هو معجزة الله الكبرى عن سر الكون يحدثنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا فلنعمل نحن بمنهجه هيا يا عرب الأم بنا فلنعمل نحن بمنهجه هيا يا عرب الأم بنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا رسول الله معلمنا